प्रिय भाइयों, मैं डॉक्टर आशु गोयल अपने चैनल गोयल होम्योपैथी के माध्यम से आपको एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन स्पोंजिया टोस्टा के बारे में जानकारी देना चाहता हूं, जिन्हें काफ़ी पुरानी खांसी है, जो खांसी की समस्या से परेशान हैं, जिन्हें खांसी ठीक हो जाती है उसके बाद फिर हो जाती है, खांसी ठीक होने का नाम ही ना ले, तो ऐसे व्यक्ति लगभग 2-3 महीने लगातार स्पोंजिया टोस्टा 1M पावर में होम्योपैथिक मेडिसिन का प्रयोग करें। इस मेडिसिन के प्रयोग करने से आपकी खांसी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। इस मेडिसिन के साथ 10 मिनट के अंतराल के बाद आप एक और होम्योपैथिक मेडिसिन सल्फर 1M पावर में यूज कर सकते हैं। इन दोनों होम्योपैथिक मेडिसिन का प्रयोग करने से दिन में 6-7 बार लेने से आपकी जो भी खांसी की समस्या है, आप जो खांसी की समस्या से काफ़ी सालों से परेशान हैं, जिन्हें रह कर खांसी होती है, वो ठीक होने का नाम नहीं लेती, तो वे व्यक्ति स्पोंजिया टोस्टा 1M पावर में और सल्फर 1M पावर में इस्तेमाल करें। इन दोनों होम्योपैथिक मेडिसिन के यूज करने से उनकी खांसी की परेशानी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। प्रिय भाइयों, आप हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, ताकि ये वीडियो और इस टाइप की जो वीडियो आपके लिए लेकर आते हैं, उन व्यक्तियों का भी भला हो सके जो महंगे हॉस्पिटल में अपना इलाज कराने में सक्षम नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आप जो है 10 से 15 ml मेडिसिन स्पोंजिया टोस्टा और 10 से 15 ml मेडिसिन सल्फर 1M पावर में अलग अलग शीशी में लेकर आएंगे। इन दोनों मेडिसिन के बराबर यूज करने से आपको 1-2 दिन के अंदर ही बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये दोनों ही मेडिसिन खांसी की कैसी भी समस्या हो उनमें वरदान साबित होती है। इसलिए प्रिय भाइयों, मेरा आपसे निवेदन है कि आप हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।